तिरुपति हवाई अड्डे में आप सभी का स्वागत है। इस समय बाहर का तापमान 33 डिग्री सेल्सियस है। अब आप अपने मोबाइल फोन का उपयोग कर सकते हैं। कुर्सी की पीठी बांधने का संकेत रहने तक अपने स्थान पर बैठे रहें और कुर्सी की पीठी बांधे रखें। सामान कक्ष खोलते समय सावधानी बरतें और अपना सारा सामान साथ ले जाएं। स्टार रैंकिंग अंक सूचना स्पेशल ऑफर भावी आकर्षण के लिए हमारी वेबसाइट www.stara.in पर जरूर जाएं। यदि आपको हमारी सेवा संबंधी कुछ प्रतिक्रिया देनी हो तो हमारी मेल आईडी customer@stara.in पर लिख सकते हैं। हम आशा करते हैं आप हमें दोबारा सेवा का अवसर जरूर देंगे क्योंकि हम स्टारा का नौकरी मिलेगी। धन्यवाद। Ladies and gentlemen, welcome to Tirupati Airport. The outside